हाय, मेरा नाम कोमल शाह है। मैं पोस्ट की स्टूडेंट हूँ। मैंने यहाँ पे बहुत सारी ट्रीटमेंट ली हुई है। मेरे लेग नी में बहुत सारा प्रॉब्लम था। मैं पहले खड़ी भी नहीं रह पा रही थी और अभी यहाँ पे ट्रीटमेंट लेने के बाद मैं खुद से खड़ी हो रही हूँ और चल रही हूँ। मैंने नासिया भी लिया हुआ है जो मेरे खर्राटे बहुत आ रहे थे। अभी खर्राटों में भी बहुत सारा फ़र्क पड़ इफ़ेक्ट हुआ है। अभी मैंने हेड मसाज लिया हुआ है। उससे मेरी नींद भी अच्छी हो रही है और मुझे शांति मिल रही है। मैंने पाम मसाज लिया हुआ है। मेरे उंगलियों में दर्द रहता था, अभी वो दर्द भी गायब हो गया है। मैंने टमी रिडक्शन के लिए भी मसाज स्टार्ट किया हुआ है। मेरा वेट कम हुआ है। मेरा पहले 104 केजी वेट था, अभी मेरा 98 केजी वेट हुआ है। नी पेन की ट्रीटमेंट से मुझे 90% फ़र्क हो गया है। मेरी अभी भी ट्रीटमेंट्स चालू है। मैं पहले योगा में बैठ नहीं पा रही थी, अभी मैं योगा में इजीली बैठ रही हूँ। मैं सूर्य नमस्कार भी कर पा रही हूँ। पहले पहले मुझे सूर्य नमस्कार नहीं हो रहा था, अभी इजीली हो रहा है मेरा। और मैं मेडिटेशंस के लिए भी अभी बैठ सकती हूँ, पहले मैं नहीं बैठ पा रही थी। अभी भी मेरी नीट की ट्रीटमेंट्स चालू है। ये जॉइंट पेन रिलीफ का जूस है। ये जॉइंट पेन रिलीफ का जूस है। ये पीने से मेरे जॉइंट्स में जो दर्द रहता था वो अभी कम हो गया है। ये जो है दादी माँ चूर्ण है। ये दादी माँ चूर्ण लेने से हमारे शरीर में वायु नहीं होती है। इससे बहुत ही अच्छा इफ़ेक्टिव है। ये स्टमक क्लियरिंग पाउडर है। इससे हमारा पूरा स्टमक का कचरा जो भी रहता है वो निकल जाता है और हमारा पेट साफ होता है इससे। ये शैम्पू है। ये शैम्पू से मेरे बाल पहले बहुत झड़ते थे, अभी ये शैम्पू यूज़ करने के बाद मेरे बाल झड़ना भी कम हो गए और बाल भी सिल्की हो गए मेरे। ये उपटन है। ये उपटन लगाने से मेरे शरीर में जो इचिंग आ रही थी वो इचिंग बहुत सारी कम हो गई है और इससे मेरा निखार भी बढ़ा हुआ है। और ये साबु है। साबु से पहले कभी भी साबु यूज़ नहीं करती थी। ये साबु यूज़ करने के बाद मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है और मेरा इफ़ेक्ट अच्छा है ये साबु का। थैंक यू। वेलकम।